अस्सलाम वालेकुम गाइस। कैसे हैं आप लोग। गाइस आज मैं आपको ग्री के एसी का जो वाईफाई है उसको कॉन्फ़िगर करने का तरीका बताऊंगा। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि जो मैंने ग्री का एसी परचेज़ किया वाईफाई मॉडल है वो 1.5 एम्पेयर पे चल रहा है। कुछ लोगों ने इसका बिलीव किया, कुछ ने नहीं। मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप 1.5 एम्पेयर जो अटेन कर सकते हैं। आज मैं आपको इसके वाईफाई की कॉन्फ़िगरेशन का तरीका बताऊंगा। उसके लिए आपने करना क्या है कि एसी को ऑन करें। एसी हमारा जो है वो ऑन हो गया। यहाँ से मैं इसको ऑन कर देता हूँ। अब आपने क्या करना है, अब आपने प्ले स्टोर पे जाके एक ग्री प्लस की ऐप है उसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपने उसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। तो इसमें हम आपको मैं बताऊंगा कि किस तरह से आपने एसी को ऐड करना है। आपने प्लस के बटन पे क्लिक करना है, उसके बाद एसी पे क्लिक करना है। उसके बाद ये आपको बता रहा है कि आपने रिमोट से अगर 3 ऑप्शन दे रहा है कि किस तरह से, अगर आपके रिमोट में वाईफाई बटन है, जैसा कि मेरे रिमोट में ये वाईफाई बटन है, तो फर्स्ट वाली ऑप्शन को टिक करना है। अगर रिमोट नहीं है तो सेकंड वाली ऑप्शन को। तो मेरे जो लैपटॉप है, सॉरी रिमोट है, उसमें वाईफाई का बटन है, तो इसको मैं इस फर्स्ट वाली ऑप्शन को टिक कर दूंगा। तो ये कह रहा है वाईफाई प्लस मोड बटन आपने उसकी तरफ, एसी की तरफ करके एक ही बार में प्रेस करना है। तो पहले इसको हमने ऑफ़ कर लेना है। एसी चल रहा था, इसको मैंने ऑफ़ कर दिया। तो जैसे ये ऑफ़ होगा, मोड प्लस वाईफाई दोनों बटन एक साथ हमने दबाने, तो ये बीप की आवाज़ आएगी, ये देखिएगा। ये आपने अभी एक बीप की आवाज़ सुनी जिसमें मैंने इसके दोनों बटनों को प्रेस किया, तो इसका वाईफाई इससे जो है वो रीसेट हो चुका है। अच्छा गाइस, ये चीज़ जो है ये इन्होंने इस ट्यूटोरियल में बताई हुई थी कि पहले आपको 1 सेकंड के लिए बटन दबाना है, फिर इसको रीसेट कर देना है। अच्छा, ये काम हमने कर लिया। अब मैं इसे नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद मैं जिस हॉटस्पॉट से कनेक्टेड है उसका पासवर्ड दूंगा। उसके बाद मैं सर्च डिवाइस पे क्लिक कर दूंगा। अब ये जो ऐप है जो हमारा एसी है उसको सर्च कर रही है और इसमें ऐड करेगी। एसी हमारा जो है अभी ऑफ कंडीशन में है। ये एक्चुअली सम टाइम तो ये फौरी हो जाता है, कुछ सम टाइम ये कुछ टाइम लेता है। ये नेटवर्क की स्पीड पे भी ये डिपेंड करता है और जो ग्री की ऑनलाइन सर्विसेज हैं उस पर भी डिपेंड करता है। तो गाइज़, ये आप देख रहे हैं कि कॉन्फ़िगरेशन जो है कंप्लीट हो चुकी है और एक डिवाइस उसने ऐड कर दी है। तो ये आपके सामने रेड कलर का एक बटन नज़र आ रहा है। इसका मतलब है कि एसी अभी ये ऑफ कंडीशन में। देखें गाइस, जैसे ही मैं ये बटन प्रेस करूँगा उधर मेरा एसी ऑन हो जाएगा। तो गाइस, इस तरह से आप अपना ग्री के एसी को एंड्रॉयड एप्लीकेशन जो कि ग्री ने प्रोवाइड की है उसके थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं।
बाज़ औक़ात जो नेटवर्क स्लो होने की वजह से ये कॉन्फ़िगरेशन इसकी कुछ टाइम ले लेती है, लेकिन बाज़ दफ़ा ये जल्दी भी हो जाती है। लेकिन प्रोसेस इतना कोई टफ़ नहीं है। एक्चुअली आपने जो स्टेप्स मैंने बताए हैं वो सेम उसी तरह फॉलो करने होंगे, फिर जो आपका जो एसी है वो इससे कनेक्ट हो पाएगा। देखें इसमें और बहुत सारी ऑप्शन है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो देखें ये टेम्परेचर की ऑप्शन है। तो अगर आप इसको ये देखें 27 पे करेंगे तो ऊपर एसी भी 27 पे ये देखें आपके सामने हो गया। यहाँ पे आप इसको फ़ारेनहाइट पे भी कर सकते हैं और इस पर जो सेल्सियस पे भी कर सकते हैं। ये आपका फ़ैन है जो इस टाइम ऑटो है। इसमें फंक्शन जो डिफरेंट है, आपके वाइपर्स अपर और डाउन वाले दोनों एक्टिवेट हैं। आपको ये लाइट एक्टिवेट में लाइट पे क्लिक करूँगा तो उधर उसकी लाइट बंद हो जाएगी। ये देखिए दोबारा क्लिक किया तो लाइट ऑन होगी। इसी तरह इसमें डिफरेंट ऑप्शंस हैं। ये आप अपने मैनुअल से जो इसका मैनुअल है उससे चेक कर सकते हैं कि इनके क्या क्या फंक्शंस हैं। ओके गाइस, थैंक यू सो मच। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि न्यू इंटरेस्टिंग मूवी जो क्लिप्स हैं जो मैं अपलोड करूँ आपको नज़र आते हैं। थैंक यू सो मच।